अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं जवार अवान और आप देख रहे हैं जवार ट्रैक्टर्स यूट्यूब चैनल। जवार ट्रैक्टर्स यूट्यूब चैनल में मैं आप सब दोस्तों को वेलकम कहता हूं। जी आयानु सत बिस्मिल्लाह। आज मैं आपको यह बताने वाला हूं कि अगर आप मिल्लत का 260 बैंक से लेना चाहते हैं, आपके पास नकद पैसे नहीं और आप ये चाहते हैं कि हम ना इस ट्रैक्टर को बैंक से लीज कराते हैं, बैंक आपको जो लोन देगी इस ट्रैक्टर के लिए, सो उस लोन पे बैंक आपसे कितना मार्कअप लेगी, बैंक आपसे कितनी डाउन पेमेंट, सो कंप्लीट इंफॉर्मेशन ए टू जेड इंफॉर्मेशन मैं आपको देने वाला हूं। लेकिन उससे पहले अगर आप लोग जवार ट्रैक्टर्स यूट्यूब चैनल पर न्यू हो तो इसको सब्सक्राइब कर लें, साथ वाले बेल के निशान को, ये घंटी का निशान होता है, उसे भी जरूर दबाया करें ताकि मेरी न्यू आने वाली वीडियो की इतला आपको मिलती रहे। सो बिना टाइम वेस्ट किए मैं आपको अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पे ले जाता हूं और मैं आपको कंप्लीट डिटेल देता हूं। सो फाइनली मैं अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पे आ गया हूं। सबसे पहले हम ये मालूम करते हैं कि MF 260 की इस टाइम प्राइस क्या है। नकद प्राइस MF 260 की है 9,97,000 रुपए। ठीक है, डाउन पेमेंट हम निकालते हैं, हम बैंक को कहते हैं कि यार हम ना 30% आपको डाउन पेमेंट दे देते हैं, तो आप जो है हमें बकाया लोन दें ताकि हम जो है ट्रैक्टर 260 न्यू ले सके। 9,97,000 रुपए से जब हम इसकी डाउन पेमेंट का हिसाब करते हैं तो बैंक को हमें 2,99,100 रुपए देने होंगे। 9,97,000 कुल कीमत है, 2,99,100 हम देंगे, बकाया 6,97,000 का हमें लोन की ज़रूरत है क्योंकि हमारे पास 2,99,100 रुपए हैं और 6,97,000 रुपए जब बैंक देगा तो हमारी पेमेंट पूरी हो जाएगी 9,97,000 रुपए की और हम मिल्लत का 260 ले सकते हैं। ठीक है, तो 6,97,000 रुपए का हम जो है ना बैंक से जो है लोन ले रहे हैं MF 260 के लिए। तो मार्कअप पर ईयर यहाँ पर ये लिखा हुआ आपको नजर आ रहा होगा, 15% हमसे ले रहे हैं। हम ट्रैक्टर की जो लोन है ना, जो लोन है ये हम 5 साल के लिए ले रहे हैं। ठीक है, और पेमेंट टाइप यहाँ पर हम सिलेक्ट कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर जो है ना 6 मंथ वाली सिलेक्ट की हुई है। ठीक है, आप 1 मंथ भी कर सकते हैं, 4 महीने वाली भी कर सकते हैं, 6 महीने वाली भी कर सकते हैं और 1 साल वाली भी सिलेक्ट कर सकते हैं। लेकिन मैं यहाँ पर कहता हूँ कि यार हम ना साल में 2 पेमेंट बैंक को देंगे। ठीक है, सो नीचे अब आप आए तो आपको ये नजर आ रहा होगा कि 1 साल में आप 2 पेमेंट देंगे और 5 साल में हम 10 पेमेंट देंगे। अब यहाँ पर जो है ये पूरा जो है नीचे आपको नजर आ रहा होगा 6,97,000 ओपनिंग बैलेंस हुआ, इंस्टॉलमेंट 1,01,543। ठीक है, यहाँ पर आपको नजर आ रहा है ये कैसे बनेगा। 1,01,543 रुपए आपको जो है ना हर 6 माह बाद बैंक को पेमेंट देनी होगी। तो इसका मैं हिसाब जो है लगा देता हूं। तो इस पे ये आपको नजर आ रहा है कि जो बैंक आपसे प्रॉफिट ले रही है ये सारा इसमें आपको नजर आ रहा है 52,275 प्लस 49,268 जो है ना यहाँ पर ये बन जाता है 1,01,543 रुपए जो है ना आप हर 6 माह बाद बैंक को देंगे। ठीक है, तो यहाँ पर जो है ना जब आप पेमेंटें देते जाएंगे तो जो बैंक का जो प्रॉफिट है ना वो कम होती जाएगी। पहले 6 माह में 52,275 है, दूसरे में जो है 48,580 है, लेकिन आपकी जो इंस्टॉलमेंट है वो वही रहेगी। आप हर 6 माह बाद 1,01,543 रुपए बैंक को पे करते जाएंगे। तो साल में आप 2 इंस्टॉलमेंट पे करेंगे हर 6 माह बाद। तो यहाँ पर आप जब 10 इंस्टॉलमेंट पे करेंगे जो आपकी लास्ट इंस्टॉलमेंट होंगे और 5 साल पूरे हो चुके होंगे तो 1,01,543 रुपए दे के आप बैंक से जो आपका खाता है वो नील हो जाएगा। अब हम जो है ना एक अहम चीज देखते हैं कि बैंक हमसे जो लोन हमको दिया है बैंक ने वो हमसे कितनी प्रॉफिट लिया है। 6,97,000 का बैंक ने हमें लोन दिया है 5 साल के लिए। सो बैंक ने हमसे 3,18,430 रुपए जो है बैंक ने हमसे क्या ली है, प्रॉफिट ली है। ट्रैक्टर की कीमत कितनी थी, 9,97,000 रुपए। 3,18,000 रुपए बैंक ने हमसे प्रॉफिट ले ली। सो वो ट्रैक्टर आपको जो नकद प्राइस है उससे जो आपको ज्यादा देने होंगे वो है 3,18,438 रुपए।
मैं एक बार फिर आपको समझा दूं कि बैंक ने जो आपको 6,97,000 रुपए का लोन दिया था ना, बैंक आपसे 3,18,431 रुपए जो है उस पे प्रॉफिट ले रही है। ठीक है, मेरे ख्याल में आपको समझ आ गई होगी, 3,18,431 रुपए। अच्छा, अब हम ये कर लेते हैं कि हम कहते हैं कि यार हम ना यहाँ पर हर मंथ का की किस्त देना चाहते हैं, कि आप कहते हैं कि यार हमें तो ना, हम एक सैलरी होल्डर है तो हम जो है ना हर महीने बैंक को अपने इंस्टॉलमेंट देंगे, मैं 5 साल ही रहने देता हूं। तो प्यारे भाई, आपको फिर कितनी देनी होगी हर महीने की? 16,582 रुपए। ठीक है, कितना? 16,582 रुपए आपको हर महीने बैंक को इंस्टॉलमेंट देनी होगी। मेरे ख्याल से तो ये भी बेस्ट है, 16,580 सैलरी होल्डर के लिए तो ज़बरदस्त है। अगर किसी फार्मर का बिजनेस है तो उससे भी ये जो है अफोर्ड कर सकता है। अब इस पे हम देखते हैं कि बैंक हमसे, यहाँ पर आप देख सकते हैं बैंक की जो प्रॉफिट है ना वो कम हो गई है। यहाँ पर बैंक आपसे 2,97,895 रुपए जो है आपसे प्रॉफिट ले रहा है 6,97,000 के लोन पे। ठीक है, तो इसी तरह हम ना यहाँ से जो है हम इसको साल पे ले जाते हैं कि हम अगर पूरे 1 साल बाद एक इंस्टॉलमेंट दें, तो अगर आप साल बाद देंगे ना तो फिर आपकी जो कुल पेमेंट बनेगी वो बनेगी, आपको 5 पेमेंट देनी होगी, क्योंकि 5 साल का है तो 1 साल में 1 पेमेंट देंगे तो 5 साल की 5 ही बनेगी। सो यहाँ पर 2,07,956 रुपए, कितना? 2,07,956 रुपए आपको हर साल बैंक को इंस्टॉलमेंट देनी होगी। नीचे हम आ जाते हैं और हम ये देखते हैं कि अब हमसे बैंक कितनी प्रॉफिट ले रहा है, क्योंकि हमने साल सेलेक्ट कर दिया वहाँ पे। तो बैंक मेरे प्यारे भाई अब आपसे 3,42,630 रुपए जो है ना बैंक आपसे प्रॉफिट लेगा 6,97,000 के लोन पे। तो मेरे ख्याल से आपको पूरी समझ आ गई होगी। फिर भी अगर आपको समझ नहीं आती तो यार कमेंट्स में मुझे बता दिया करें, मैं आपके कमेंट्स देखता रहता हूं, तो मुझे ये होता है कि फिर मैं जो है ना आपके लिए वीडियो बनाना जो है मेरे लिए आसान हो जाएगा। ठीक है, तो अगर आप ये चाहते हैं कि नेक्स्ट हम किसी और ट्रैक्टर के लोन की इंफॉर्मेशन लेना चाहते हैं तो आपने कमेंट्स में मुझे ज़रूर बता देना है ताकि मेरे लिए आसानी हो जाए। अगर आज की वीडियो पसंद आई तो इसको लाइक भी कर देना, शेयर भी कर देना। अब आपका होस्ट ज़वार अवान आपसे इजाज़त चाहता है। अपना बहुत ख्याल रखना। अल्लाह हाफिज़।